हाय फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। आई एम चंदन। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो हम लोग जा रहे हैं इस माउंटेन पर। देखिए, बहुत ही ऊंचा चढ़ाई करना पड़ेगा। तो चलिए जाएंगे। तो हम लोग जा रहे हैं। बहुत ही बड़ा घने जंगल है। हम लोग जा रहे हैं उस पे। हम जाने वाले हैं उसमें। तो बहुत ही ऊंचाई है ये। चढ़ने में बहुत मुश्किल होगा, तो ट्राई करेंगे। बहुत ही जंगल है घने। तो हम लोग जा रहे हैं इस पर। तो देखिए, ये जगह है। ओह, देखेंगे क्या होता है, चढ़ाई कर पाएंगे या नहीं। ट्राई तो करेंगे। ये है। तो देखिए, तुम मेरे पीछे रहो, पीछे रहो। तो एक जो फ्रेंड है मेरा, वो आगे निकल गया। वो जा रहा है, लेकिन मैं पीछे रह गया। तो हम लोग जा रहे हैं इस पर। देखिए, मैं जा रहा हूँ। चलिए दोस्तों, जा रहे हैं हम लोग अभी ऊपर। बहुत ही ऊपर है, चढ़ाई करना पड़ रहा है। मेरा दोस्त बहुत ही फास्ट है, वो आगे आगे जा रहा है, मैं उसका पीछे पीछे हूँ। मैं तो थक गया। देखिए दोस्तों, ये जो है बहुत ही ऊंचा है। है। चलिए दोस्तों, अभी जा रहे हैं हम लोग। बहुत ही ऊंचाई है। वो जा रहा है मेरा दोस्त, अभी बहुत ही आगे निकल गया। मैं बहुत ही पीछे रुक गया। देखिए दोस्तों, घने जंगल है पूरा। रुक रुक रुक। देखिए दोस्तों, हम उधर से आए। आपको जो दिख रहा है ना दोस्तों, चलिए अब हम ऊपर जाएंगे थोड़ा। बस पहुंचने ही वाला है। बहुत ही मुश्किल है चढ़ने के लिए, लेकिन हम लोग चढ़ेंगे।
चलिए दोस्तों, बहुत ही घने जंगल है। काफ़ी ऊपर आ गए हम लोग दोस्त। हम आए वहाँ से और जाना है बहुत ही ऊंचाई। तो चलिए दोस्तों, हम लोग अभी रनिंग में है। स्लो स्लो में जाओ, स्लो स्लो, स्लिप करेगा, स्लो में जाओ, स्लो। चलिए दोस्त, बहुत ही ऊंचाई है। तो हम लोग अभी यहाँ पर पहुँचे दोस्तों। जंगल जो है बहुत ही घने जंगल है दोस्तों, बहुत ही ऊंचाई है ये। बहुत ही घने जंगल है ये ब्रो, डरावनी भी है। तो शाम होने वाला है तो हम लोग जल्दी जल्दी चढ़ाई कर रहे हैं अभी। तो बहुत ही ऊंचाई है ये, हम लोग को और ऊंचाई चढ़ना है। चलिए दोस्तों, ये दोस्त है मेरा, चढ़ गया, मैं उसका पीछे हूँ। हम लोग जाना है वहाँ, बहुत ही ऊंचाई है। तो देखिए दोस्तों, हम लोग कहाँ थे और कहाँ आगे। बहुत ही ऊंचाई चढ़ के हम लोग आए। बहुत, देखिए दोस्तों, बहुत ही ऊंचाई है। दोस्तों, अगर आप लोग यहाँ से एक बार स्लिप किए तो बहुत ही डेंजर जोन है ये, और बहुत ही स्लिप मार रही है, बहुत ही डेंजर। एक बार स्लिप किए तो चलिए और ऊपर जाएंगे। चलो, ए भाई हाथ दे रहे। तो दोस्तों, बहुत ही ऊंचाई है ये, हम लोग चढ़ाई कर रहे हैं अभी। ऊपर क्या है दोस्तों, दिखाने जा रहे हैं हम लोग। तो हम लोग पहुंच गए। इधर तो हम लोग पहुंच गए दोस्तों, हम लोग सक्सेसफुल हो गया। देखिए दोस्तों, तो दोस्तों हम लोग पहुंच गया। बहुत ही एनर्जी ख़त्म हो गया, पूरा स्लो हो गया, लेकिन हम लोग सक्सेसफुल हो गया। देखिए हम लोग कितना दूर से वहाँ से ऊपर आए, बहुत तकलीफ हुआ आने के लिए। देख सकते हो, बहुत ही ज़्यादा गहराई है। हम उधर से आए। तो हम लोग जो आने वाला था, हमारा टारगेट जो यही था, सबसे ऊपर चढ़ाई। तो हम लोग वहाँ पे पहुँच गए दोस्तों। और भी दोस्तों, नीचे जाके पता चलेगा वहाँ पे क्या है। तो हम लोग यहाँ पहुँच गए। तो दोस्तों, यहाँ पर एक मंदिर भी है। तो कौन सा मंदिर है, हम लोग जा रहे हैं देखने के लिए। तो देखिए दोस्तों,
अभी देखिए दोस्तों, तो शाम भी होने वाला है, बस होने ही वाला है। तो चलिए, ये जो प्लेस है वो बैठने का जगह है मंदिर का। और ये जो मंदिर है आपके सामने रहा। तो दोस्तों, यहाँ पर जो मंदिर है तो हम लोग आ गए, देखिए। और वो मंदिर का गेट जो है अभी बंद है, तो हम लोग देखेंगे। तो ओपन नहीं है, अभी क्लोज है, वो दरवाज़ा बंद है, गेट भी बंद है। तो देखिए दोस्तों, तो हम लोग मंदिर का साइड में जा रहे हैं, लेकिन वो मंदिर में कोई है भी नहीं। पूरा मंदिर जो है वो पूरा खाली है, कोई दिखाई नहीं दे रहा है। दोस्तों, ये मंदिर जो है वो मंदिर का पीछे का एरिया है। तो दोस्तों देखिए, हम लोग यहाँ पर है, तो ये जो एरिया है बहुत ही गहरा है। देखिए दोस्तों, बहुत ही गहरा है। अभी शाम भी होने वाला है। चलिए देखिए दोस्तों, तो जूम करके दिखा रहा हूँ हम लोग को, गौर से देखिए। देखिए बहुत ही घना जंगल है। चलिए दोस्तों, देख सकते हो दोस्तों, ये जो है बहुत ही गहराई है दोस्तों। देखिए बहुत गहराई है। देखिए तो मेरा फ्रेंड जो है वो गहराई की ओर बढ़ रहा है। देखिए, तो ये जा रहा है, मेरा फ्रेंड है। एक बार भी पेन स्लिप करा तो 100 फुट नीचे चला जाएगा, जान भी रखने की नामुमकिन है। चलिए दोस्त, ये जो है दोस्तों नीचे का एरिया है। तो हम लोग देख सकते हैं हम लोग कितना ऊपर है। आपको जूम करके दिखाता हूँ, देखिए बहुत ही, देखिए हम लोग बहुत ही ऊंचाई पर है। देखिए दोस्तों, बहुत ही गहराई है ये। एक बार जो नीचे गिर गया सो गया, उसका कुछ चांस ही नहीं है बचने का। देखिए
हमें जाना है वहाँ पर। देखिए दोस्तों, बहुत ही लंबा है, बहुत लॉन्ग है। ट्राई करेंगे। तो देखिए दोस्तों, ये बहुत ही बड़ा गुफा है, लेकिन हम लोग नहीं जाएंगे इसमें। बहुत ही बड़ा है, देखिए आपको दिख रहा है, देखिए अच्छे से। बहुत ही रिक्सी है ये। देखिए दोस्तों, तो थोड़ा आप लोग को और नज़दीक से दिखाएंगे, चलिए। बहुत ही डेंजर जोन है वो ये। तो मेरा फ्रेंड जो है वो बहुत ही आगे निकल गया, तो मैं पीछे पीछे रह गया। तो चलिए दोस्तों, हम लोग जा रहे हैं उस पर। देखिए जो गुफा है उसी की ओर जा रहे हैं हम लोग। देखिए दोस्तों, तो बहुत ही स्लिप हो रहा है इधर। देखिए दोस्तों, तो हमारा जो दोस्त है, फ्रेंड है, ऑलरेडी पहुंच गया। मैं पीछे पीछे हूँ। तो देखिए ये जो गुफा है, देखिए दोस्तों। तो दोस्तों, हम लोग जाने वाला है उधर। ये गुफा की, जहाँ हम माउंटेन पे जा रहे हैं ना, उसके अंदर ही ये गुफा है। ये जो गुफा है दोस्तों, पानी का अंदर है, देखिए। तो हम लोग थोड़ा नीचे जा रहे हैं। ये देखिए, ये एक पहाड़ के नीचे है ऐसे ही। तो दोस्तों मैं आ गया। ये जो गुफा है वो पानी का अंदर रहता है, ऊपर दिखाई नहीं देता, लेकिन वो जो गुफा है वो पानी का अंदर है दोस्तों। तो हम लोग इसमें नहीं जाएंगे। हम लोग को जाना है, हमारा अभी टारगेट। जाना है हम लोग को ऊपर, बहुत ही चढ़ना है ऊपर, बहुत ही लॉन्ग है। अभी थोड़ी देर के बाद भी शाम भी होने वाला है, तो हम लोग को जल्दी जल्दी स्पीड में जाना पड़ेगा दोस्तों। तो दोस्तों हम लोग जा रहे हैं। तो देखिए बहुत ही घना जंगल है, लेकिन हम लोग चढ़ाई कर रहे हैं। देखिए दोस्तों, बहुत ही घने हैं। ये दोस्त मेरा जा रहा है, बहुत ही फास्ट है। देखिए दोस्तों, देखिए दोस्तों, हमें जाना है वहाँ पर। बहुत ही लॉन्ग है दोस्तों। हम लोग अभी रास्ता भटक चुके हैं, तो हम लोग को जाना है वहाँ पर। बहुत ही दूर है, लेकिन हम लोग रास्ता भटक चुके हैं, नहीं मिल रहा कुछ भी। तो चलिए जाएंगे हम लोग। देखिए दोस्तों, वहाँ पर गौर से देखिए, कुछ तो है उधर। सांप है, अरे सांप है, स्नैक लग रहा है। अरे बहुत ही चलो चलो। dangerous स्नैक है ये, बहुत ही। दोस्तों देखिए वहाँ पर चलो हम लोग शाम हो चुके, चलो चलो चलो। काबू हो चुके हैं। चलो चलो। तो दोस्तों आइए, चलो चलो, कमन कमन कमन, जल्दी हम लोग को जाना है वहाँ पर। बहुत ही लॉन्ग है। देखिए देखिए दोस्तों, वहाँ पर जूम करके, आइए आइए, और भी बहुत ही दूर है जाना है हम लोग को, बहुत ही दूर जाना है ब्रो। आइए आइए जल्दी।
फ्रेंड्स, आई एम चंदन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो हम लोग जो चढ़ाई करने वाला था, तो हम लोग वहाँ पर चढ़ाई करने वाला था, तो हम लोग वो पूरा चढ़ाई करके आगे अभी देखिए वहाँ पर हम लोग चढ़ाई करके अभी आया। तो अभी शाम भी हो गया है, पूरा अंधेरा हो गया, दिखाइए तो अंधेरा भी हो गया है और हम लोग अभी जाने ही वाला है क्योंकि ऊपर से आ गया। तो दोस्तों, अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को ऑन कर देना, से आएगा। तो थैंक यू, बाय बाय।